हम आपको एक BLDC फ़ैन दिखाने जा रहे हैं जो कि 12 वोल्ट का है और 12 वाट से 24 वाट तक ये चलता है। इसकी हम वाटेज की जो सेटिंग है वो हम प्रोग्राम के थ्रू इसमें अपलोड कर देते हैं और जितनी भी हम वाटेज इसमें सेट करते हैं उतनी ही वाटेज पे ये मैक्सिमम चलता है। इसका ब्लेड साइज़ जो है वो 12 इंच का है, या आप कहें तो 300 mm का ब्लेड साइज इसका है। इसमें 3 स्पीड है, 1 2 3, और ये स्मूथ ऑन होता है। स्मूथ इसकी स्टार्टिंग बहुत स्मूथ होती है और ये आप नॉर्मल AC फ़ैन के बराबर इसकी लाइफ होती है। इसमें बिजली की खपत जो है वो 3 गुना कम है। इस फ़ैन में आम भाषा में लोग BLDC फ़ैन बोलते हैं, जो 12 वोल्ट DC पे काम करता है। इसे सोलर पैनल से आप डायरेक्ट भी चला सकते हो। ये बिना किसी जर्किंग के स्मूथ ऑन हो जाता है और AC टेबल फ़ैन की तरह ही इसमें स्विंग का भी ऑप्शन है। मैं अभी आपको ऑन करके ये दिखाता हूँ। ये हमने ऑन किया और ये हम इसे फुल स्पीड पे हमने ऑन किया है। यहाँ पर इसका एक लीवर होता है जिसे आप नीचे दबा दोगे तो ये घूमना स्टार्ट कर देगा। ये इस तरीके से मूवेबल भी है और आप इसको इधर से बंद भी कर सकते हैं। इसकी वाटेज अभी जो आ रही हैं वे लगभग 12 वाट के आसपास है, और अगर मैं इसको 1 की स्पीड पे चलाऊं तो इसकी वाटेज फिर कम हो जाएगी, लगभग 6-7 वाट है। तो इसकी वाटेज तो हम अपना प्रोग्राम से सेट भी कर सकते हैं, इसमें वाटेज में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आप इसे एक बार यूज़ करके ज़रूर देखें। धन्यवाद।